में अच्छा, काफ़ी अच्छा लग रहा है। आराम से चलाना, आराम से। ये गॉथिक चल रहा है आज का रेट। कहाँ लगा है? सब जगह आज देखेगी तो टीरी लेक नीचे आएंगे इधर अभी थोड़ी देर में देखो। हाँ यहाँ पे दिख रही है गाइस नीचे लेक। मैं आपको कैसे दिखाऊंगी, ये मैं आपको दिखाने की कोशिश हम आएंगे। ये देखिए हमने एक कॉटेज बुक करा लिया अपने 116, जो कि कहाँ पे है ये? लेक व्यू क्या लेक व्यू के जस्ट सामने वाला है। ये देखिए यहाँ से बहुत ही अच्छा, अभी मैं आपको दिखाऊंगी रूम के अंदर का, वहाँ से बहुत अच्छा व्यू दिखता है। और ये हम अभी थोड़ा घूम रहे हैं यहीं रूम के आसपास। बहुत ठंडा है गाइस इधर। ये देखिए ये हम यहाँ, ये रहा हमारा कॉटेज और ये हम यहाँ से चढ़ के ऊपर आए और ये रही हमारी कॉटेज की बाहर का पर बैठने का ये रहा। सो यहाँ से देखो ये व्यू देखो आप, भाई क्या व्यू है, एकदम लेक के सामने वाला कॉटेज हमने ढूंढा है जो कि बहुत प्यारा है, बहुत ही सुंदर, बहुत ही मज़ेदार। सूरज कैसे लग रहा है? हाँ अब सनसेट हो रहा है ना तो इसीलिए। वो डोबरा चट्टी पुल है। जूम आउट करके देखो, हाँ जूम इन सॉरी। वो डोबरा चट्टी पुल है। अभी उस पुल में भी जाएंगे हम। हाँ, रात को अच्छा लगता है। सो गाइस ये देखिए यहाँ पे बैठने का बनाया हुआ है। ऐसे एक और भी मतलब 2-3 बने हैं, ठीक, एक वो रहा, एक ये है और एक और मैंने देखा था शायद उधर है। जी मेरे इतने खतरनाक है ना कि क्या बताऊँ। ये देखिए गाइस एकदम मस्त फीलिंग आ रही है इधर तो। देखो इधर भी है एक बैठने का और एक इधर है। तो ना यहाँ पे एक्टिविटीज़ नहीं होती, एक्टिविटीज़ कोटी में होती है जो कि 5 बजे बंद हो जाती है शाम के। तो हम यहाँ पे 5 बजे के आसपास ही पहुँचे, तो हम एक्टिविटीज़ तो कल करने वाले हैं। सो अभी यहाँ पे ना शाम को डीजे नाइट एंड बॉनफायर होता है बाहर, तो वो हम ज्वाइन कर सकते हैं। ये वाला कॉटेज भी हमने देखा था एक 109, बट ये हमें ठीक ही लगा, सो हमने इसलिए वो वाला लिया क्योंकि वहाँ से व्यू था भाई, जहाँ से व्यू है हम उस चीज़ को क्यों छोड़े। ये देखिए यहाँ पे कितनी ग्रीनरी है ना अंदर ही अंदर, मतलब कितना अच्छा है, बहुत ही सुंदर है यार। ये देखिए गाइस, ये देखिए चिड़िया का घोंसला है क्या ये? इसका बैकयार्ड है ना। काफी सारे कॉटेजेस है ना। हाँ अंदर ही अंदर बहुत सारे बने हैं, पता भी नहीं चल रहा है। हाँ उधर भी हट्स हैं। ये भी 2-3 हट्स हैं यहाँ पे, अच्छा है मतलब ना। सो गाइस ये देखिए ये टिहरी लेक व्यू के जस्ट सामने ही कॉटेजेस हैं, हट्स हैं जो कि बहुत सुंदर और बहुत प्यारी हैं। देखिए ये भी है एक, सो गाइस ये है फ्रंट का। ये देखो यहाँ पे डीजे लाइट वगैरह लगी है, रात को भी डीजे होगा। यहाँ पे टाइमिंग्स लिखी है शायद 8 से 10 या 7 से 10। ये देखो यहाँ पे होने वाला है बॉनफायर। और ये देखिए यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे ये एक्टिविटी से रिलेटेड कुछ फोटोज़ हैं, उसके ये बैनर लगे हैं क्या? हाँ ये डाइनिंग एरिया है।
तो ये है रास्ता नीचे आने का। वो ऊपर से मैं आपको दिखाती हूँ। ये जो रेड कलर का है ना, इसी में लिखा है लेक व्यू कैंप एंड कॉटेजेस। तो हम अभी वहीं से आए थे, हमने अभी रूम वूम देख लिया, अपना रूम भी बुक कर दिया है। अभी सामान हमारा ऊपर ही है, तो सामान हमारा ऊपर ही है। तो अभी हमने बोला कि हम पहले पुल होकर आएंगे, क्योंकि अब रात हो ही गई है, एक्टिविटीज़ तो बंद हो गई, तो हम कर नहीं सकते। तो हम पुल घूम के आते हैं, और कल हमें निकलना भी है। तो कल हम सुबह सुबह करने वाले एक्टिविटीज़ देखते हैं वहाँ पे। तो गाइस देखो लग रहा है कॉटेज, और गेस करो मेरा कॉटेज कौन सा है भाई? वो वाला है, वो दिख रहा है ना आपको, सबसे लेक के पास है, वही वाला कॉटेज है हमारा, ये वाला इसके बगल में। ये देखिए गाइस, आपको भी आना हो तो आप भी यहाँ से ले सकते हैं। व्यू एक नंबर है, जगह भी अच्छी है। ये है इसका फ्रंट एंट्रेंस, ये हमारी गाड़ी। सो गाइस हम जा रहे हैं बॉनफायर देखने, चलो, और डिनर भी करने जा रहे हैं। दिखाती हूँ मैं आपको, ये देखिए। ये देखिए गाइस, यहाँ पर हो रहा है बॉनफायर, थोड़े गाने वाने चल रहे हैं। हाय करो। गाइस हमें तो बहुत मजा आ रहा है बॉनफायर में, बहुत अच्छा लग रहा है। हाँ यहाँ पे तो बहुत मस्त लग रहा है। तो गाइस अब हम जाने वाले करने जा रहे हैं डिनर। ये देखिए हमारे, ये है हमारी वेज थाली, जिसमें है पनीर, आलू मटर, और ये है मसूर की दाल, और ये तंदूरी रोटी, और ये चटनी भी है हरी, मैं लेना भूल गई, और राइस भी है, वो हम बाद में लेंगे। हाँ और चिकन भी था, बट हम नहीं। सो चलो गाइस, मैं आपको खाना खाने के बाद दिखाती हूँ। सो गाइस हम बैठे हैं बॉनफायर के आगे, और यहाँ पे चल रहे हैं गाने मस्त, ये देखिए। सो गाइस ये देखिए हम करते हैं एंजॉय, और मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में।